हेलो फ्रेंड्स, मैं सविता शेखावत, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम सर्दी जुकाम के लिए एक बहुत ही खास ड्रिंक बनाने वाले हैं, जिसको पीने के बाद में आपको 2 से 3 दिन में ही एकदम आराम हो जाएगा। आपको दवाई लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और पीने में और बनाने में ये सेम चाय के जैसा लगता है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है और फ़ायदा भी करता है। इसको बनाने के लिए हमें ज़्यादा सामान बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है, ये घर में ही मौजूद सामान से बनकर तैयार हो जाता है। सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये काढ़ा। अगर छोटे बच्चे हैं तो इसको कम मात्रा में दे दें और बड़े हैं तो 1 कप। और इसको बनाना तो एकदम आसान है, तो चलिए जल्दी से इसको बना लेते हैं। सबसे पहले हमें इसे बनाने के लिए इस तरह से एक पतीला ले लेना है और उसके अंदर हम 1 कप पानी डालकर उसको गर्म होने देंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है हम इसमें डालने वाली सामग्री देख लेते हैं। तो इसमें हमें जो सामान लगेगा वो हमने इस तरह से ले लिया है। हमने ली है 4 काली मिर्च, 4 लौंग, 1 छोटा चम्मच चाय की पत्ती और 5 से 7 लिए हमने तुलसी के पत्ते। इसको हमने अच्छे से धोकर साफ कर लिया है, ये हम इसके अंदर डाल देंगे। और साथ में ही हमने ये 2 इंच का अदरक का टुकड़ा लिया है, इसको हमें थोड़ा सा ज़्यादा ही लेना है। अब चाय की पत्ती और तुलसी के पत्ते हमने उबलने के लिए डाल दिए हैं और बाकी के सामान को हम इस तरह से कूट कर तैयार कर लेंगे। जैसे अदरक, लौंग और काली मिर्च, इसको हमें इस तरह से बारीक कूट लेना है। अगर काढ़ा बनाने की क्वांटिटी आपको ज़्यादा या कम रखनी है तो इसी के अनुसार आप इस सामान को भी थोड़ा सा कम या ज़्यादा डाल सकते हो। अब इसके अंदर उबाल आ गया है तो हमने गैस का फ्लेम कम कर दिया था और इसके अंदर हमने पूरा कूटा हुआ हमारा अदरक, काली मिर्च और लौंग, ये तीनों भी हमने इसके अंदर डाल दिए हैं। तो इसको अब हम लो मीडियम फ्लेम पे उबलने देंगे। इसको हमें अच्छे से उबालना है ताकि अदरक, लौंग और काली मिर्च का फ्लेवर जो है इसके अंदर अच्छे से आ जाए। इसको हमें जब तक उबालना है जब तक कि इसमें हमने जो पानी डाला था 1 गिलास, उसकी मात्रा उससे आधी रह जाए। तो यहाँ पे ये अच्छे से उबल कर एकदम कम हो गया है। तो अब इसके अंदर हम डालेंगे दूध। मैंने 1 गिलास पानी लिया था और 1 गिलास ही मैं इसके अंदर दूध डाल रही हूँ। आप इसकी मात्रा अपनी पसंद के अनुसार थोड़ी सी कम ज़्यादा रख सकते हो। अब दूध डालने के बाद हम देख लेंगे इसकी क्वांटिटी कितनी है, तो उसी अनुसार हम इसके अंदर मीठा डालेंगे। तो मैं यहाँ पे इसके अंदर 4 छोटे चम्मच शक्कर डाल रही हूँ। आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें शक्कर डाल सकते हो, थोड़ी सी कम या फिर ज़्यादा। दूध डालने के बाद में भी इसको हमें उबाल कर लेना है। तो यहाँ पे गैस का फ्लेम हम फुल कर देंगे थोड़ी सी देर के लिए, जब तक इसके अंदर उबाल आए, और फिर लो करके इसको हम लगभग 1 से 2 मिनट तक उबलने देंगे। इस काढ़े को बनाते समय सबसे ज़रूरी बात यही ध्यान में रखनी है कि इसको हमें एकदम अच्छे से उबाल कर लेना है, क्योंकि जब हम इसको उबालेंगे तो हमने जो मसाले डाले हैं उनका पूरा फ्लेवर इसके अंदर आएगा और वही मसाले सर्दी जुकाम में ज़्यादा फायदा करते हैं। वो महिलाएं इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें जिसके घर में बेबी आने वाला हो, क्योंकि इसके अंदर हमने जो लौंग और अदरक डाली है और उसको जिस तरीके से बनाया है ना, इसकी तासीर गर्म हो जाती है। इसके लिए उनको इसका सेवन नहीं करना है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो चाय पत्ती की मात्रा थोड़ी सी कम डालें, और बड़ों के लिए बना रहे हो तो चाय पत्ती की मात्रा आप बढ़ा सकते हो। नहीं तो आप इसी हिसाब से बनाइए, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होगा। इसको बनाने में हमें लगभग 6 से 7 मिनट का टाइम लगता है, क्योंकि इसको उबालना ज़रूरी होता है। तो आप इसको लो मीडियम फ्लेम पे बनाकर तैयार कीजिए। तो यहाँ पे हमारा काढ़ा जो है एकदम अच्छे से उबल कर तैयार हो गया है, ये बिल्कुल सही तरीके से बन गया है। अब इसको हम छान लेंगे। इस काढ़े को हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। जब आप इसको बनाएं तो आप इसका सेवन जब ये हल्का सा गर्म हो तभी करें, तभी ये ज़्यादा फायदा करेगा। और इसके पीने के बाद में आप पानी, जो ठंडा पानी रहता है, बिल्कुल भी ना पिए। आपको अगर पीना भी है तो हल्का सा गर्म पानी करके पीजिए। आप इसको आप दिन में 2 से 3 बार ले सकते हो चाय की जगह पे। इसके बाद में आपको एक्स्ट्रा चाय लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये इतना टेस्टी होता है कि चाय से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है पीने में। इस तरह से काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी जुकाम में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? अगर आपको पसंद आई हो तो अपना फीडबैक जरूर दें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।